Hello everyone. So today we are going to talk about IP family. So I and P, when they're together, it is called as IP. So alphabets I and alphabet P जब एक साथ कहीं पे लिखे जाते हैं तो उन्हें कहते हैं IP. So आप ये कहानी सुनना चाहते हैं? ये कहानी है दो अल्फाबेट्स के बारे में. एक का नाम था I और एक का नाम था P. और फिर क्या क्या हुआ, वो कैसे फ्रेंड्स बने, उसके बाद उन्होंने क्या किया, ये सारी की सारी चीजें मैं आपको अब इस स्टोरी में बताऊंगी. सो आर यू रेडी? ओके. So once upon a time there was an alphabet called as I and there was an alphabet called as P and both the alphabets were very sad. ये दोनों अल्फाबेट्स बहुत ज्यादा सैड थे, इस क्राइंग बम्बल बी की तरह. क्यों? क्योंकि उनका कोई फ्रेंड नहीं था. तो एक दिन आई एंड पी ने सोचा कि चलो फ्रेंड्स बन जाते हैं. तो आई और पी इन दोनों ने हैंडशेक किया और हैंडशेक करने के बाद वो बन गए फ्रेंड्स. यस, तो अब वो बिल्कुल भी सैड नहीं है, वो एक दूसरे के फ्रेंड्स हैं. और आपको पता है, जब वो एक दूसरे के फ्रेंड्स बन गए तो उन्होंने बहुत सारी पार्टी करी और पार्टी के बाद उन्होंने बहुत सारे न्यू स्मॉल वर्ड्स बनाए. डू यू वांट टू लर्न देम? ओके, सो लेट्स स्टार्ट. RIP, रिप. रिप का मतलब क्या होता है? आपने देखा है कभी आपके घर में कोई कपड़ा फट जाता है तो फटने को कहते हैं रिप. तो रिप का प्रोनाउंसिएशन सीखे हम अभी. सो व्हाट इज दिस फोनिक ऑफ R? R says र and I says I and P says प. तो र I प रिप, र I प रिप, र I प रिप. दिस इज जिप. ये हमारे पैंट्स में होती है, जैकेट्स में होती है, फ्रॉक्स में होती है, बहुत सारे कपड़ों में होती है, isn't it? So what is the sound of letter Z? Z says Z, I says I, P says pa. Z I pa zip, Z I pa zip, Z I pa zip. This is sip. ये जो गर्ल है, she is sipping the drink from the glass. Sip माने पीना, right? So she's sipping from what? She's sipping from the straw. देखो उसने straw से sip कर रही है, वो directly glass से sip नहीं कर रही है. तो sip माने पीना. Okay? So it starts with letter S and S says sa. Sa I pa sip. Sa I pa sip. Sa I pa sip. What are these? These are lips. Yes. So L says la, I says I, P says pa. La I pa lip. La I pa lip. La I pa lip. So children, now let us revise all these letters and words together with the help of a song. RIP, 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 rip. The bib got rip. So जो छोटा बेबी है जिसने हेयरबैंड लगाया है ना पर्पल कलर का, तो उस बेबी ने क्या पहना है? बिब, BIB. अभी जो बिब है वो बच्चे क्यों पहनते हैं? मम्मा क्यों पहनाती है छोटे बच्चों को बिब्स? सो दैट जब वो खाना खाएं या कुछ एक्टिविटी करें तो उनके कपड़े गंदे ना हो जाएं, बिकॉज वो बहुत ज्यादा डर्टी करते हैं ना, तो डर्टी नहीं हो जाए, तो इसीलिए मम्मा बिब लगाती है. सो ब बिब. द बिब गॉट रिप. और देखो उस बेबी का तो बिब रिप हो गया है, मतलब फट गया है. ज इप जिप. जिप जिप जिप. आई हैव नो जिप. सो द बॉय इज सेइंग आई हैव नो जिप, मतलब मेरे पास तो जिप ही नहीं है. स इप सिप. स इप सिप सिप. आई लाइक टू सिप. और देखो ये जो बेबी है जो काउच में बैठा है, बेबी क्या कर रहा है? बेबी इज ड्रिंकिंग द जूस. सो कैसा कर रहा है? सिप ले रहा है, वो जूस का सिप ले रहा है. सो आई लाइक टू सिप विद माई लिप. सो यहाँ पे लिप्स लिखा बिकॉज वी हैव two lips, right? So they are often said
together, which is lips, lips. So I hope you enjoyed the video. You can learn the sight words. These will come as a these will come in the end. So बच्चास प्लीज साइट वर्ड्स पढ़िए. साइट वर्ड्स अगर आप पढ़ेंगे तो आप ये पोएम अपने आप पढ़ सकते हैं. आपको मम्मा डैडी की कोई जरूरत नहीं है. आप बहुत बिग बेबीज हो गए. So sight words पढ़िए. Sight words के साथ come back to this video and then learn these words. Take care. Bye bye. Thank you.